बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं एमजेएच स्टूडियो। मैं हूं आपका होस्ट मोहम्मद जमाल। सऊदी अरब के हवाले से एक नई वीडियो लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हूं। आज की जो वीडियो आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं, ये वीडियो हमें हाइल से मौसूल हुई है, जहां पर एक वादी में सैलाब के बाद एक ख़ानदान अपनी गाड़ी समेत सैलाब में फंस गया था और उनकी मौत यकीनी थी। दो सऊदी नौजवानों ने नहायत बहादुरी का मुजाहरा करते हुए अपनी जान खतरे में डालकर किस तरह उस ख़ानदान को सैलाब से बचाया। आप इस वीडियो में देखिए और वीडियो को देखने के बाद कमेंट करके हमें ज़रूर बताइए कि आप इन सऊदी नौजवानों की बहादुरी के बारे में क्या कहते हैं। जी तो दोस्तों, आपने वीडियो में देखा कि किस तरह सैलाब के बाद गाड़ी की क्या हालत हो चुकी है। इस ख़ानदान की मौत यकीनी थी, लेकिन अल्लाह की तरफ से अल्लाह को ऐसा मंज़ूर नहीं था कि सऊदी नौजवान उनके लिए फ़रिश्ता बनकर आए और उनकी ज़िंदगियों को बचा लिया। अगर ये वीडियो आपको पसंद आए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट करके अपनी राय से ज़रूर आगाह कीजिए। मज़ीद वीडियोज़ अपडेट्स के लिए आप देखते रहिए एमजेएच स्टूडियो। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, घंटी का बटन दबाइए ताकि नई वीडियोज़ के नोटिफ़िकेशन आप तक पहुँच सकें।